जय श्री राम सभी भाई। तो आइए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो फनी साउंड इफेक्ट रहते हैं जिन्हें लगाने से भाई आपकी वीडियो और इंटरेस्टिंग बन जाती है। आप ब्लॉगिंग करते हो तो भाई उसमें तो बहुत ही ज़्यादा यूज की जाती है ब्लॉगिंग बारे में, और वैसे भी यूज की जाती है इनको। तो आपको बताइए इनको कहाँ से और कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो भाई आप जो भी आपको मीम से साउंड इफेक्ट चाहिए रहा है, कौन से वाला चाहिए रहा है, आप उसमें मतलब खेलेगा फ्री फायर ये रहा मतलब बहुत सारे हैं। तो आप उसको क्या करना है कि गूगल पर सर्च करना है और डाउनलोड लिख देना है, भाई आपको मिल जाएगा। और बहुत सारे मीम्स आ जाएंगे तो उनको भी आप डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन आपने जो नाम लिखा है वो टॉप में आ जाएगा, आप वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, जिसमें कोई स्टैक आने वाला नहीं है। भाई फालतू का यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हो, लेकिन जो चीज़ चाहिए आप वो गूगल पर सर्च करो, वहाँ आप डाउनलोड आसानी से कर लोगे। तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।